कुछ भी परमानेंट नहीं है, हर चीज़ बदल जाती है। इस जिंदगी में हालात, लोग, वक्त, जगह, एहसासात, पसंद नापसंद और हत्ता कि हम खुद भी। बट वन थिंग दैट रिमेन्स कॉन्स्टेंट इज, और वो ये है कि अल्लाह मेरे साथ है। अल्लाह मेरा रब है। अल्लाह ने मुझे नहीं छोड़ा, मैं उसकी नज़र में हूँ और वो हमेशा मेरे साथ रहेगा। बस इसी बात का सुकून है, सिर्फ इसी बात का कि अल्लाह मेरे साथ है।